इस दीपावली शाहरुख और सलमान का मजेदार किस्सा सुनिए। 1994 में करण अर्जुन के शूट के दौरान शाहरुख और सलमान देर रात डायरेक्टर राकेश रोशन के कमरे के बाहर पटाखे चलाते थे, प्रॉप गन चलाते थे और बोतलें फेंकते थे। ये सब प्रैंक थे जिनमें कई बार जॉनी लीवर भी शामिल हो जाते थे। शाहरुख सलमान की इन शरारतों के कारण राकेश की वाइफ पिंकी रोशन ने शाहरुख को अपने बेटे की तरह हल्की फुल्की डांट भी लगाई थी। यहाँ तक कि ममता कुलकर्णी ने भी कहा, आप दोनों सीरियस क्यों नहीं हो जाते। लेकिन शाहरुख सलमान के इन सब मजाक और प्रैंक्स ने ही करण अर्जुन की फिल्मिंग को इतना यादगार बना दिया।